हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप बात करेंगे सीलिंग फैन के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, आज का ये जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाला दोस्तों। इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। ये जो फैन है दोस्तों, ये सीलिंग फैन है और छोटा हाई स्पीड है। आप देख सकते हैं दोस्तों, जब इस फैन को कस्टमर ने लाया तो उस कस्टमर से दोस्तों हम एक ही सवाल पूछे कि इस फैन में क्या हुआ है। तो उस कस्टमर ने बोला कि जब इस फैन में हम करंट को सप्लाई करते हैं यानी कि लाइन देते हैं तो इस फैन में बहुत ही ज़्यादा कड़कड़ कड़कड़ की साउंड आता है, और जब ये फैन पूरी तरह से स्पीड पकड़ लेता है तो इसका साउंड हल्का कम हो जाता है। तो मेरे समझ में आ गया दोस्तों कि इस फैन में क्या हुआ है, और उसके बाद हम अपने घर में इसको छत में लगा के हम इसका टेस्ट किए दोस्तों कि आखिर इसमें साउंड कैसा आता है। उसके बाद इस फैन को हम खोल के देखेंगे। तो देखिए दोस्तों, इस फैन का एक छोटा सा क्लिप आने की वीडियो जो हम सीलिंग फैन को चला के देखें उसका वीडियो हम आगे स्क्रीन में दे देंगे, उसको आप देख लीजिएगा। और इस वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों कि इस फैन में क्या प्रॉब्लम है, इसमें क्या दिक्कत आता है कि इस तरह का साउंड आता है। तो चलिए दोस्तों, हम इस फैन को अब क्या करेंगे, इसका जो है पत्ती को खोल के इसको हम ओपन करेंगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले इस पत्ती को ओपन कर लेते हैं। और वो जो छत वाला वीडियो है दोस्तों, छोटा सा क्लिप हम आगे अब चला दे रहे हैं, आप उसको देख लीजिएगा। अगर ये सीलिंग फैन में साउंड किस तरह का आता है, अगर सेम अगर इस तरह का आपके फैन में भी आता है तो क्या प्रॉब्लम है, आगे वीडियो देख के समझ सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हम इसको अब खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों, इस फैन का देखिए हम पत्ती वगैरह खोल के अलग कर लिए हैं। इस सब का जो नट है, ये नट तीनों नट को भी हम ढील कर लिए हैं। अब इसको सिर्फ अब हमको ओपन करना है, यानी कि ये ढक्कन को निकालना है और हमको देखना है कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो देखिए दोस्तों, अब इसको हम ओपन कर रहे हैं। चलिए दोस्तों, इसको हम ओपन करके आपको हम आगे की वीडियो दिखाते हैं। तब तक के लिए वीडियो में बने रहिएगा। देखिए दोस्तों, इस फैन में क्या प्रॉब्लम है मुझे पता चल चुका है दोस्तों। इस फैन में देखिए दोस्तों, हम इसको घुमा के दिखाते हैं। आपको कुछ साउंड आ रहा है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। इस फैन का जो है बेयरिंग बहुत ही खत्म हो चुका है दोस्तों। इसका बेयरिंग पूरा खत्म हो गया। ध्यान से देखिए दोस्तों, इसका बेयरिंग बहुत ही ज़्यादा खराब हो गया दोस्तों। आप देख पा रहे हैं खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ आ रहा है। हम जब इसको घुमा रहे हैं मुझे पता चल रहा है दोस्तों, और पहले से भी मुझे पता था कि इसका बेयरिंग ही खराब हुआ है, दूसरा कोई वजह नहीं है दोस्तों। देखिए दोस्तों, फिर से हम आपको दिखा दे रहे हैं। आपको बहुत ही ज़्यादा साउंड आ रहा है दोस्तों। आप देख पा रहे हैं, और इसका भी दोस्तों बेयरिंग जो है खराब हो चुका है दोस्तों। इसका भी बेयरिंग खराब हो गया दोस्तों, और इसका भी बेयरिंग खराब हो गया। इसका जो बेयरिंग है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा खराब हो गया है, क्योंकि ये चलने के कंडीशन में नहीं है दोस्तों। और इसका बेयरिंग जो है ये बेयरिंग हल्का चलने का कंडीशन में है। देखिए दोस्तों, हम आपको दिखा रहे हैं। इसका बेयरिंग है जो दोस्तों हल्का चलने का कंडीशन में है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, ये बेयरिंग चल जाएगा। बेयरिंग जो खराब हुआ है दोस्तों, इसका बेयरिंग खराब हुआ है, आप देख पा रहे हैं दोस्तों। तो इसका बेयरिंग हम अभी बदलने वाले हैं। इस वीडियो में आखिरी तक बने रहिए, इसका बेयरिंग कैसे बदला जाता है पूरा हम सिखा देंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा। देखिए दोस्तों, इसी का बेयरिंग हम अभी बदलने वाले हैं। अभी जो हम दिखाएं ये बेयरिंग बोले हल्का सही है दोस्तों, ये बेयरिंग चल सकता है। और ये जो बेयरिंग है बहुत ही ज़्यादा खराब हो गया, इसी की वजह से वो साउंड कड़कड़ कड़कड़ जो साउंड आ रहा था दोस्तों, इसी की वजह से आ रहा था। ये बेयरिंग बहुत ही ज़्यादा खराब है, ये चलने के लायक बेयरिंग नहीं है दोस्तों।
ये बैरिंग चलने के लायक नहीं है दोस्तों। अभी हम इसको घुमा के देख लिए, ये बैरिंग बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, ये बिल्कुल भी नहीं चलेगा दोस्तों। अभी हम इसमें से खोलें, ये बैरिंग चलने के लायक है, ये चल सकता है। तो देखिए दोस्तों, मेरे पास अभी अवेलेबल है दोस्तों 2 बैरिंग हम लाए थे। कौन सा बैरिंग ख़राब होगा कोई पता नहीं दोस्तों। ये 2 बैरिंग मेरे पास अवेलेबल है। देखिए यहाँ अब देख सकते हैं 1 नंबर बैरिंग और 2 नंबर बैरिंग है दोस्तों। SCH का बैरिंग है दोस्तों। और ये जो बैरिंग है देखिए, इसका नंबर देख सकते हैं दोस्तों, ये है बैरिंग का नंबर। इसमें भी बैरिंग का नंबर दिया हुआ देखिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। अभी इसका बैरिंग हम बदलने वाले हैं। देखिए दोस्तों, इसका बैरिंग जो है ख़राब है। इस बैरिंग को अभी हम चेंज करने वाले हैं। तो इस बैरिंग को चेंज करने के लिए सबसे आसान तरीका क्या है दोस्तों, आपको इस तरह का देखिए दोस्तों, इस तरह का मोटा मार्केट में मिलता है रॉड, इस तरह का आप ले सकते हैं। या तो आप छोटा मोटा इस तरह का सॉफ्ट अगर आपके पास है तो इस सॉफ्ट या इससे किसी से भी आप ठोक के इसका बैरिंग को आप निकाल सकते हैं बड़े ही आसानी से दोस्तों। तो आप ठोकना किधर से दोस्तों, देखिए यहाँ पर एक छेदा है और इधर देखिए आपको दिख रहा है बैरिंग। आप यहाँ पर बैरिंग में इस तरह से इसको बैठा के आराम से कोने में इस पर अगर हम ठोकते हैं, इस पर यहाँ से लगा के अगर इस पर हम ठोकते हैं किसी से, तो इसका बैरिंग आसानी से बाहर आ सकता है दोस्तों। और कितने बार दोस्तों इसको ठोक के हम इसी तरह से इसका बैरिंग निकाले हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अभी हम इसका बैरिंग निकाल के आपको दिखाने वाले हैं और नया बैरिंग भी अभी हम लगाने वाले हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, मेरे पास 2 बैरिंग है। अभी दोनों बैरिंग को हम चेंज करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इसको अभी हम ठोक के ही पुराना वाला बैरिंग जो है अभी निकालेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, इसका बैरिंग लगा हुआ है पूरी तरह दोस्तों। अभी कुछ नहीं किए हैं, इसका बैरिंग लगा हुआ है। अब इस बैरिंग को अभी हम निकालने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। और वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, अगर बैरिंग निकालने में आपको कोई भी दिक्कत और परेशानी आता है तो हमें कमेंट करके बताइए। एक अच्छा वीडियो पूरी तरह से आपको दिखा के बनाएंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अभी इस वीडियो को थोड़ा हम स्किप करेंगे दोस्तों, क्योंकि अभी हम यहाँ से जिस कैमरे से मोबाइल से रिकॉर्ड कर रहे हैं दोस्तों, यहाँ से अभी ठोक के आपके सामने नहीं निकाल सकते क्योंकि हम मोबाइल में लग जाएगा दोस्तों। तो चलिए इसको हम साइड में पहले ठोक के निकाल लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्किप करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ठोक ठाक के बैरिंग को देखिए हम निकाल लिए दोस्तों। इधर से जब हम ठोके दोस्तों, आप ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, ठोकने के बाद इसका बैरिंग हम आधा बाहर कर लिए दोस्तों। आप देख सकते हैं, हम आपको वीडियो में दिखा दे रहे हैं दोस्तों, इसका बैरिंग निकल चुका है। हल्का सा वार करेंगे इसका बैरिंग निकल जाएगा दोस्तों, क्योंकि हम आपको बताए पहले भी दोस्तों, क्योंकि आपके सामने इसको ठोक के नहीं निकाल सकते हैं। तो हल्का निकाल के रखें दोस्तों आपको दिखाने के लिए। देखिए बैरिंग निकल चुका है, ये आधा बैरिंग है दोस्तों। यहाँ पर देखिए ये बैरिंग ही है, देखिए ये घुमा के हम आपको दिखा देंगे। तो चलिए दोस्तों, हल्का यहाँ से ठोक के इसका बैरिंग हम पूरी तरह बाहर निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसका बैरिंग हम निकाल लिए दोस्तों। ये बैरिंग इसका निकल चुका है। देखिए दोस्तों, अगर आपको बैरिंग निकालने में अगर किसी भी प्रकार के परेशानी अगर आपके पास आता है, दिक्कत होता है, तो हमें कमेंट के माध्यम से बताइए दोस्तों। हम इसके बारे में आपके सामने किसी तरह से प्रयास करके एक बढ़िया वीडियो बना देंगे, दोनों बैरिंग निकाल के, कि 1 नंबर और 2 नंबर बैरिंग कैसे निकला जाता है। तो देखिए दोस्तों, एक पोलर के माध्यम से निकलता है, उसको भी निकाल सकते हैं, और एक ठोक के निकालते हैं। जो इसमें पोलर नहीं लगता है दोस्तों, इसमें अगर इसको लगाते हैं तो नहीं लगता है, तो इसको ठोक के ही निकालते हैं, अलग अलग होता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसमें 2 नंबर का है बैरिंग, तो इसमें हम 2 नंबर का बैरिंग लगाने वाले हैं। और इस पोलर से 1 नंबर का बैरिंग निकलता है, आप देख सकते हैं। ये छोटा वाला बैरिंग निकलेगा दोस्तों, ये वाला, और इसमें ये 2 नंबर का लगता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अब इसमें हम इस बैरिंग को लगाने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों,
ये बैरिंग मेरा पूरा ठीक ठाक है। इसमें ग्रीसिंग वगैरह किया हुआ है दोस्तों, कोई भी दिक्कत नहीं है, परेशानी नहीं है। अब इसको हम यहाँ से बैठा देंगे और क्या करना है दोस्तों, इसको बराबर से बैठा के उसको हम ठोक देंगे। कोई भी दिक्कत नहीं है दोस्तों, हल्का हल्का इसको ठोक देंगे। इसको बराबर बिठाना है दोस्तों, नीचे ऊपर नहीं करना है, नहीं तो ये नहीं जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, इसको हम ठोक के बढ़िया से बैठा के हम आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, इसका बैरिंग पूरी तरह बैठ चुका है। इसका बैरिंग हम पूरी तरह बैठा भी दिए दोस्तों, आप देख सकते हैं। हम आपको घुमा के दिखा रहे हैं। देखिए दोस्तों, ये घूम रहा है, इसमें किसी भी प्रकार का साउंड नहीं है, आप देख सकते हैं। ये पूरा चकाचक है दोस्तों। देखिए पुराना वाला बैरिंग है दोस्तों, ये पुराना वाला बहुत ही ज़्यादा खराब हो चुका था। इसमें बहुत ही कड़कड़ कड़कड़ की साउंड आ रहा था। तो आप देख सकते हैं दोस्तों बैरिंग बदलने का तरीका। अगर आपको बैरिंग बदलना नहीं आता है तो आप इस वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा, पूरा बढ़िया से देखिए दोस्तों, आपको समझ में आ जाएगा। बैरिंग बदलने के लिए दोस्तों आपको इस तरह का कोशिश कीजिएगा पतला वाला रॉड लेने का, क्योंकि इसमें पतला वाला भी रॉड जाएगा और इसके अंदर यहाँ पर सेट करेगा दोस्तों, यहाँ पर इस जगह पर। अगर इस तरह का मोटा ज़्यादा रॉड ले लेते हैं तो नहीं जाएगा, और मोटा भी होता है तो इसका जो है नोकीला पतला होना चाहिए, ताकि यहाँ आराम से बैठ जाए और आपको ठोकने में आसानी हो। इस पर देखिए दोस्तों, ये कोने में लगाते हैं, कोने में, इधर बीच में नहीं लगाते हैं दोस्तों, इसे बीच में नहीं लगाते हैं, इधर कोने में लगाते हैं। और कोने में लगा के हल्का सीधा कर लेते हैं ताकि इसका बैरिंग नीचे जाने में आसानी हो। अगर इस तरह से तिरछा करके ठोकेंगे तो ये बॉडी टूटने का डर होता है दोस्तों। तो कोशिश कीजिएगा इसमें लगा के हल्का सीधा करने का कोशिश कीजिएगा और इसे ठोकिएगा, तब जाके ये बैरिंग इसका नीचे जाएगा, नीचे। और इसे तिरछा करके ज़्यादा मारिएगा तो ये बॉडी टूटने का डर होता है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसको हम पूरी तरह फिट कर लिए हैं और देखिए इसको पूरी तरह से हम सही भी कर लिए दोस्तों। ये मेरा फ्री है। अब इसका हम पूरा बॉडी वगैरह सब फिट कर लिए हैं। अब इसका हम जो है कैपेसिटर वगैरह इस सब का आप कनेक्शन करेंगे दोस्तों। उसके बाद हम ऊपर सीलिंग फैन को ऊपर में झूला के हम आपको चला के भी दिखाएंगे कि पहले वाला साउंड कैसा था और आपका साउंड कैसा है। देखिए दोस्तों, अभी जो आपके आगे ये वीडियो का क्लिप जो चलने वाला है, ये वीडियो है पहले का, जिसका बैरिंग हम नहीं बदले थे। देखिए दोस्तों, और अब देखिए दोस्तों, ये फैन का बैरिंग हम बदल चुके हैं। इसका वीडियो देखिएगा दोस्तों। देखिए हम अभी चला रहे हैं, उसका साउंड देखिए, इसका साउंड देखिएगा दोस्तों। इसमें कुछ भी साउंड नहीं आ रहा दोस्तों, बिल्कुल पंखा सही है दोस्तों। देखिए फिर से हम बंद कर रहे हैं, ये हम बंद कर दिए दोस्तों, ये धीरे हो गया। तो फिर से देखिए दोस्तों, हम इसको चालू करने वाले हैं। फिर से देखिए चालू कर दिए। ये जो फैन है दोस्तों बिल्कुल सही हो चुका है। इसका बैरिंग का ही प्रॉब्लम था दोस्तों, और कुछ भी प्रॉब्लम नहीं था, जो कि इसको हम सही कर चुके हैं। आप भी सामने देख सकते हैं नमूना। और इसका पीछे जो वीडियो चल रहा था दोस्तों, ये वही फैन है जिसका बैरिंग खराब था। तो चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। मिलेंगे नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों। इसी तरह का न्यू वीडियो इस चैनल पर आते रहेगा। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों और वीडियो को लाइक कर दीजिए।